दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल डॉक्टर टेक्नो हिंदी में। आज हम करेंगे मैंने जो अभी अभी मंगाया जो फ़ोन है वो आईफोन 7। उसका हम आज अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हमारे चैनल पे। अभी अभी मुझे पैकेट मिला है पेटीएम के मॉल की तरफ से, जो मैंने मंगाया था। ये देखिए, यहाँ पे पेटीएम मॉल का नाम है। यहाँ से मैंने ये मोबाइल मंगवाया हुआ है ऑनलाइन। अब हम इसका ऑनलाइन मंगाया जो मोबाइल है उसका अनबॉक्सिंग करेंगे। देखेंगे इस पैकेट में क्या क्या है और किस तरह से मोबाइल आता है। इसको तो पहले तो मैं खोल देता हूँ इसका बॉक्स। पैकिंग तो बहुत बढ़िया है। अंदर इसमें है, यहाँ पे जो है बिल है पेटीएम का। इस पे विद जीएसटी यहाँ पे प्राइस दिखाया गया है 39,299 में, लेकिन मैंने इस प्राइस से भी बहुत कम प्राइस में मंगाया हुआ है, डिस्काउंट में मंगाया मैंने। और मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा किस तरह से मैंने डिस्काउंट किया था। अभी फिलहाल तो करते हैं मेरे आईफोन की अनबॉक्सिंग। पेटीएम से पैकेट तो बहुत बढ़िया आया हुआ है। अंदर एक कवर है और इसमें है मेरा आईफोन। यहाँ पे भी ऊपर एक पेटीएम का सील लगाया हुआ है, इसे भी मैं काट देता हूँ। कुछ भी डैमेज नहीं हुआ है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में, बहुत ही अच्छी कंडीशन में ये फ़ोन मेरे पास पहुंचा है। इसका मतलब पेटीएम से जो डिलीवरी है वो बहुत अच्छी आई है मुझे। मैं इसको भी अनबॉक्स करता हूँ। ये देखिए, मेरा आईफोन का बॉक्स है। बहुत ही अच्छी पैकिंग में है ये। इसका पैक बहुत अच्छा है। यहाँ पे ऊपर है, इसमें कुछ तो है, पहले वो देखेंगे। यहाँ पे दिया है इसमें वेलकम टू आईफोन मैनुअल है, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन है। और ये यहाँ पे एक सिम सिम कार्ड का जो स्लॉट है उसे ओपन करने के लिए एक पिन दी गई है मुझे आईफोन की तरफ से। ये देखिए, ये जो पिन है इससे मैं सिम कार्ड का स्लॉट खोल सकता हूँ। और यहाँ पे कुछ और मैनुअल्स है। मैनुअल से, और ये है आईफोन के लोगो, बहुत ही बढ़िया है। और इसी में आया था वो जो बाकी कुछ सामान था वो। और ये है यहाँ पे मेरा आईफोन, आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। ये देखिए, ये आईफोन है। और भी कुछ है बक्से में, पहले वो देखेंगे। यहाँ पे दिया है चार्जर, और यहाँ पे है और हेडफोन से ये पूरे के सब के सब हेडफोन जो सामान है वो सब कागज के पैकेजिंग में है। इसमें कुछ प्लास्टिक यूज नहीं किया हुआ है। बहुत ही अच्छा है आईफोन की तरफ से ये कि प्लास्टिक का इस्तेमाल कम किया है इन्होंने। और है यहाँ पे यूएसबी केबल चार्जिंग के लिए। इसका भी पैकेजिंग देखिए, कागज में ही है, तो बढ़िया है। और इस बॉक्स में कुछ नहीं है। अब देखते हैं मेरा आईफोन। ये रहा मेरा आईफोन। मैं आपको यहाँ इसको
ओपन करके दिखाता हूँ। इसको मैं रैपर निकालता हूँ। ये रहा मेरा आईफोन। अब इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। जी हाँ, स्टार्ट हो गया है। अब इसे मुझे सिम लगेगा। सिम के सिवा आगे नहीं जाएगा ये। चलिए दोस्तों, ये था मेरा आईफोन, जिसका मैंने आज आपको अनबॉक्सिंग दिखाया। इस तरह से आईफोन मैंने आज ही मंगाया, आईफोन 7। दोस्तों बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, आप भी इसे मंगा सकते हैं पेटीएम मॉल से, जहाँ पे बहुत बड़ा अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है अभी। मैं आपको उसका वीडियो मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।